إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، سورہ یوسف کی تفسیر کا یہ سلسلہ آپ کو حضرات کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. آج آیت نمبر 67 کے بارے میں بات آپ کے سامنے انشاءاللہ آئے گی، اور جیسا وقت رہے گا اس کے لحاظ سے انشاءاللہ مزید جو ہے اس سے آگے آیت نمبر 68-69 اس کے بارے میں بھی بات آ سکتی ہے. تو ہماری شروعات ہوگی آج کے اس درس کی آیت نمبر 67 سے. آیت نمبر 67 میں اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد، وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ وما اغنی عنكم من اللہ من شيء. الحمد للہ. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقة وما اغني عنكم من الله من شيء ان الحكم الا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. یہ آیت ہے، اور آج اس آیت کے اندر تزکیہ نفس کے تعلق سے کئی پوائنٹس ہیں، جس میں ہم آج انشاءاللہ جس کے بارے میں بات آپ کے سامنے رکھیں گے. تو آیت یہ بڑی اہم ہے ہماری زندگی کے لحاظ سے، ہمارے نفس کے تزکیے کے لحاظ سے، اور ایمانی قوت کو بڑھانے کے لحاظ سے بھی اس آیت کی بڑی اہمیت ہے. تو فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے، وقال، وقال، قال یہ کر، قال میں جو پروناؤن ہے ہوا، یہ یعقوب علیہ السلام کی طرف یہ ضمیر، یہ پروناؤن لوٹ رہے ہیں. تو کہیں گے ہم اس کا معنی کریں گے کہ اور یعقوب علیہ السلام نے کہا، یعقوب علیہ السلام نے کہا اپنے بیٹوں سے کہا، جب وہ راضی ہو گئے کہ ٹھیک ہے بنیامین کو ساتھ میں لے کے جائیں گے، تب انہوں نے نصیحت کرتے ہوئے ان کو کہا کہ یا بنی، اے میرے بچوں، اے میرے بیٹوں. یہ ایک باپ کی اپنے بیٹے کو لے کر کے، اپنی اولاد کو لے کر کے، ایک باپ کے جو جذبات ہوتے ہیں ان جذبات کی یہ ترجمانی ہے. ان جذبات کو اس جو ہے اسلوب میں پیش کیا گیا ہے، یا بنی لا تدخلوا من باب واحد، تم سب ایک دروازے سے داخل مت ہونا. لا تدخلوا، تم داخل نہ ہونا، من باب واحد، ایک دروازے سے، ودخلوا من ابواب متفرقہ،
और तुम सब दाखिल होना अलग अलग दरवाजों से, अलग अलग दरवाजों से। वमा उगनी अनकुम मिनल्लाह मिन शय, और मैं अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आने वाली किसी मुसीबत को तुमसे टाल तो नहीं सकता। अल्लाह तबारक व तआला ने अगर कोई चीज मुकद्दर कर दी है तो मैं इसे टाल तो नहीं सकता, मैं इसे खत्म तो नहीं कर सकता, मैं तुम्हें इससे बेनियाज तो नहीं कर सकता। इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म तो सिर्फ अल्लाह का चलता है। अलैहि तवक्कल, तो उसी पर मेरा तवक्कुल है। व अलैहि फलयतवक्कलिल मुतवक्किलून, और उसी पर तवक्कुल करने वाले, भरोसा करने वाले उसी पर भरोसा करते हैं और उसी पर उनको भरोसा करना चाहिए। सारे जो है भरोसा करने वालों को अल्लाह पर ही भरोसा करना चाहिए। ये हमने सीधा साधा इसका तर्जमा आपके सामने पेश कर दिया। अब इस आयत की तफसीर में जो तज़किये के पहलू है, तज़किये नफ्स के, उसे आपके सामने वाज़ह करना है, उसे क्लियर करना है। तो पहली बात क्या है कि याकूब अलैहिस्सलाम ने अब जब अपने बेटों को रवाना किया, भेजा, और साथ में बिन्यामीन को भी भेज रहे हैं, अब ये सब मिला करके 11 जो है बेटे होते हैं। अभी याकूब अलैहिस्सलाम के कितने हो गए, ये पूरे मिला करके 11 जो है ये भाई हो गए। पूरे तो 12 बेटे हैं, और एक यूसुफ अलैहिस्सलाम है जो अभी मिस्र में है और उन्हीं के पास इन सबको जाना है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को छोड़ करके ये 11 जो है भाई थे। अब ये 11 भाई जाएंगे, अब जाहिर सी बात है कि सब की सब जवान हैं, सब की सब खूबसूरत हैं, और ये सब की सब जो है अगर एक साथ कहीं निकल जाए, एक बाप की औलाद, शक्ल सूरत भी मिलती जुलती और अच्छी शक्ल सूरत के, अच्छे नाप नक्शे के, अच्छे कद काठ के ये सब की सब थे, तो एक साथ देखने के बाद लोगों की निगाहों में आ जाएंगे, लोगों की निगाहों में समा जाएंगे, लोग इनकी तरफ देखेंगे तो देखते रह जाएंगे। ये मामला था इनका, और ऐसी सूरत में बुरी नजर लगने का डर होता है, नजरे बद जिसे कहा जाता है, बुरी नजर ये जो है लगने का डर होता है। तो उसी डर के पेशे नजर याकूब अलैहिस्सलाम इन्हें नसीहत कर रहे हैं, उन्हें ये बता रहे हैं कि अगर सब एक ही दरवाजे से एक ही मर्तबा जाएंगे तो सूरत हाल क्या होगी कि सामने वाले सबको एक साथ देखेंगे, एक ही बाप की सब औलाद है, ये सब भाई हैं, एक जैसे कद काठ के, एक जैसी शक्ल सूरत के, और बड़े ही हैंडसम, बड़े ही खूबसूरत, और बहुत ही जो है ये मर्दाना जाहो जलाल के मालिक ये सारे बेटे जब एक ही मर्तबा एक ही दरवाजे से अंदर की तरफ जाएंगे तो सबकी निगाहों का मरकज बन जाएंगे, सबकी निगाहें इनकी तरफ उठेंगी, सब इनको देखेंगे। आज लोगों को बड़ी ख्वाहिश होती है कि हम किसी मजलिस में जाएं तो सबकी निगाहों में हम छा जाएं, सब हमारी तरफ देखें, सबकी जबान पर हमारे चर्चे हों, ये बड़ी ख्वाहिश होती है। आपको बताऊं मैं कि ये इंसान की बड़ी ख्वाहिश होती है, हो सकता है कि हमारे अंदर भी कहीं ना कहीं ये ख्वाहिश हो, लेकिन उस ख्वाहिश से पहले जरा इस आयत पर गौर कर लें कि याकूब अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं कि ये अपने आप को अच्छा नजर आने की ये ख्वाहिश तो अपनी जगह पर है, लेकिन जब इतने लोग होंगे और ये बच्चे, उनके ये बेटे, उनकी ये औलाद जब एक साथ मजलिस में जाए और सबकी निगाह इनकी तरफ उठे तो निगाहों का कोई बंधन तो नहीं होता है,
कोई निगाह को बांध तो नहीं सकता किसी की, किसी नजर को कोई बांध के तो नहीं रखेगा ना। अब इस तरह तरह की नजर के लोग होते हैं, न जाने किसकी नजर लग जाए उसमें, और नजर लग जाए जिसे बुरी नजर कहा जाता है, उर्दू में जो है उर्दू वाले बुरी नजर कहते हैं, वरना अरबी में तो यही कहा जाता है कि अल आइनु हक्कुन। हदीस में है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अल आइनु हक्कुन, नजर का लग जाना ये बरहक है, यानी लोगों की नजरें लगती है। तो बाज लोगों की निगाह नजर ऐसी होती है कि जब ये किसी अच्छी चीज को देखते हैं और इनकी निगाह उसकी तरफ उठती है तो इनकी नजरें लग जाती हैं। और ये बुरी नजर अगर किसी की लग जाए तो फिर इंसान को बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। किसी जानवर को किसी की बुरी नजर लग जाए, इंसानों को छोड़ दीजिए, देखा तो बड़ा खूबसूरत, बड़ा अच्छा लगा, नजर लग गई, तो नजर लग जाने के बाद उस जानवर की हालत खराब हो जाती है। इंसानों के साथ भी ये मामला है और ये बरहक है, हक है। ये आपने भी देखा होगा और खास तरीके से छोटे बच्चों में इसे लोग ज्यादा महसूस करते हैं। क्यों ज्यादा महसूस करते हैं? कि छोटे बच्चे रोते रहते हैं, चिल्लाते रहते हैं, वो अपनी तकलीफ को बयान तो कर नहीं सकते, उन्हें तो डॉक्टरों का पता नहीं है। हमें तो बाज मरतबा कोई तकलीफ होती है तो हम डॉक्टर के पास चले जाते हैं कि शायद ये हमें कोई बीमारी लगी है। कभी क्या होता है कि ये चीजें जो है बुरी नजर लगने का एक हिस्सा होती है। तो छोटे बच्चों में ही इसका ज्यादा एहसास होता है, हमने देखा है, खुद अपने बच्चों के ताल्लुक से भी हमें पता है, और भी जो है अपने समाज, अपने मुआशरे और अपने रिश्तेदारों और जान पहचान के लोगों में उनके बच्चों को भी देखा है। बच्चे बहुत रोते रहते हैं, बहुत परेशान होते हैं और बहुत परेशान करते हैं अपनी माँ को, अपने बाप को, रातों रात जो है नींद नहीं हो पाती उनकी, क्योंकि बच्चे चिल्लाते रहते हैं। जब उन्हें नजरे बद की दुआ जो सिखाई गई है वो पढ़ करके फूंक देते हैं तो उसके बाद वो बच्चे बड़े सुकून से सो जाते हैं। हमने खुद भी बहुत तजुर्बा किया है इसका। यानी ये मसला किसका होता है? कि उनको नजर लगी हुई होती है और इसका कोई इलाज नहीं है। इसका इलाज सिर्फ यही है कि जो उसके लिए दुआ सिखाई गई है वो पढ़ करके फूंक दिया जाए। तो बच्चों में इसका असर ज्यादा दिखता है, नजर आता है, क्योंकि बच्चे अपनी जबान से तो कुछ कह नहीं सकते। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने नवासों को नजरे बंद लगने की जो दुआ है, नजरे बंद लगने के बाद पढ़ने की जो दुआ है वो जो है आप पढ़ करके फूका करते थे, और नजरे बंद लगने से पहले भी पढ़ करके फूकते रहे, ये अच्छी बात है। अपने बच्चों को ये दुआएं पढ़ करके फूकते रहना चाहिए। ये एक बात थी जो मैं आपके सामने आज क्लियर करना चाहता हूँ और आज के दर्स में इसे वाज़ेह करना चाहता हूँ। याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों को ये नसीहत कर रहे हैं कि जब आप वहां पहुंचे तो एक दरवाजे से ना जाएं, सब एक साथ, एक बाप की औलाद, और वो भी सब के सब जो है हैंडसम भी थे और अच्छे कद काट के थे, जो है अच्छे मतलब लंबे और जो बहुत जो है उम्दा जो हाइट मानी जाती है किसी भी इंसान के लिए, किसी मर्द के लिए, उस तरह की हाइट थी उनकी, और बड़े खूबसूरत जो है जिस्म के मालिक बड़े खूबसूरत थे। ये यूसुफ अलैहिस्सलाम को तो आप जानते ही हैं सब लोग कि उनको तो दुनिया का पूरा आधा हुस्न दिया गया था। तो भाइयों को भी, भाई भी सब अच्छे ही थे, अच्छी जो है शक्ल व सूरत के थे, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम तो बहुत ही खूबसूरत थे। तो अब इस तरह के जो है किसी मजलिस में जाएंगे तो सबकी निगाह उठेगी। अलग अलग रहेंगे तो उतना बड़ा मसला नहीं होगा। तो ये याकूब अलैहिस्सलाम की नसीहत थी। और क्यों थी? इसके बारे में मुफस्सरीन ने यही बात लिखी है
कि उनको नजरे बद न लगे, किसी की बुरी नजर न लगे, उसकी वजह से उन्होंने ये नसीहत की थी उनको। कहा था कि अलग अलग दरवाजों से दाखिल हो। अब हमारे लिए तज़किए का क्या पहलू है, हमारे लिए इसमें क्या पैगाम है? तो आपको मैं ये कहना चाहूंगा कि अपनी औलाद को आप भी इन चीजों का ख्याल करते हुए अपनी औलाद को बाहर भेजा कीजिए, और खुद भी अगर आप भी जवान हैं तो खुद भी जो है इसका ख्याल रखें। आज बड़ी ख्वाहिश होती है खास तरीके से ख्वातीन में कि किसी मजलिस में जाएं तो बहुत सज धज करके जाएं, और उसके लिए न जाने कहाँ कितने वक्त जो है वो लगाती हैं ब्यूटी पार्लर में, यहाँ वहाँ, या घर में अपने आप को बनाने और संवारने में न जाने कितना टाइम देती हैं। लेकिन ये सोचना भी चाहिए कि अगर लोगों की निगाहों का मरकज बनना है, यानी सब लोग मेरी तरफ देखें, मजलिस में मैं सब पे छा जाऊं, और बड़े फख्र से बाद में उसे बयान करती हैं बाज लड़कियां बाज मर्द भी, सबके लिए ये बात है कि भाई फुला तो पूरी मजलिस में छा जाता है, या फुला और लड़की पूरी मजलिस में छा जाती है, सब तो उसी की तरफ देखते हैं, अगर वो आ जाए तो सबकी निगाह उसी की तरफ उठती है। इस तरह की बातें होती रहती है और लोग उसके लिए खूब बन सवर करके जाते हैं। पार्टियों में जो दावतें होती हैं, दावतों में, लेकिन जरा ये भी तो सोचना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि लोगों की निगाहों का मरकज बनने की वजह से किसी की बुरी नजर का शिकार हो जाए। ये डर होता है, याद रखिएगा, इसलिए बहुत ज्यादा ये नहीं करना चाहिए कि कहीं जाना है तो बहुत ज्यादा बन संवार करके जाए। हाँ, ठीक ठाक जो है बन करके, ठीक ठाक जो है हालत में जाना चाहिए, इस्लाम इसको मना नहीं करता। एक अच्छी जो है अल्लाह ताला ने शक्ल दी है तो अपनी जो है उस शक्ल के साथ, जो अल्लाह ताला ने नेमत दे रखी है तो उस नेमत के लिहाज से अच्छे कपड़े पहन करके जाए, मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा। लेकिन बहुत अच्छा नजर आने के लिए, एक नया लुक अपने आप को देने के लिए, जो ब्यूटी पार्लरों में या जो है जो ड्रेसिंग जो है जो लगे हुए होते हैं आईने, आजकल कद आदम आईने, बड़े बड़े शीशे लगे हुए होते हैं, उनके सामने अपने आप को जो है पूरे तरीके से घंटों उसके सामने बैठ करके अपने आप को बनाने संवारने कहीं जाने से पहले, ये सब जो कोशिशें होती हैं इससे नुकसान भी हो सकता है। ये नोट रहे, औरत बने संवरे मना नहीं है अपने शौहर के लिए, वो तो घर के लिए, उसके शौहर के लिए, उसकी अपनी जो है अपना मामला है ये, तो यहाँ नजर लगने का मसला नहीं होता है। लेकिन जब गैरों के सामने जाते हैं तो औरत को तो वैसे भी गैरों के सामने जाने की इजाजत नहीं, लेकिन उस पर से पूरा बन संवर करके जाए, और इस तरह से बन संवर करके कि सब उसकी तरफ देखे इस ख्वाहिश के साथ, तो जरा सोचना चाहिए कि अगर नजरें बद लग गई, बुरी नजर लग गई, तो ये जो हुस्न है ये हुस्न माद पड़ जाता है, फीका पड़ जाता है। ऐसा भी हुआ कि बड़ी खूबसूरत लड़कियों को देखा है हमने कि चेहरे पर दाग धब्बे आ गए, मुख्तलिफ चीजें आ गई, और ये नजरे बद लगने से भी ये होता है। उनका जो हुस्न था, जो किसी भी मजलिस में चार चांद लगाता था और उनको देखने के लिए निगाहें उठती थी, अब उनको कोई देखने वाला नहीं, तो क्यों आखिर ऐसा? पहले ही से तदबीर करें ना कि लोगों की निगाहों का हमको मरकज नहीं बनना है। हम एक आम से अंदाज से जाएंगे, दावत है, शिरकत करेंगे, वापस हो जाएंगे। कभी भी ये जो है सूरत, ये जो है शक्ल नहीं होनी चाहिए कि हमको ही सबसे अच्छे नजर आना है वहां, ऐसा नहीं।
एक औरत अपने शौहर के दिल में बस जाए तो यही उसकी जिंदगी की असल कमाई है। एक मर्द अपने घर के अंदर अपने घर वालों के दिलों में बस जाए तो यही उसके लिए बहुत बड़ी बात है। असल तो यही है उसका, यही है उसकी पूरी कायनात। जब यहां सब कुछ ठीक ठाक होगा तो अंदर और बाहर हर तरह से इंसान को खुशी मिलती है, सआदत मिलती है और दुनिया की ये जिंदगी खुशी खुशी बसर होती है। और चाहिए क्या इस दुनिया के, और क्या चाहिए किसी इंसान को? भाई दुनिया तो आखिरत की खेती है और आखिरत के लिए काम करना है यहाँ पर। तो यही जो है चीजें होती हैं, जब अंदर से खुश रहेंगे, बाहर से खुश रहेंगे, घर का माहौल अच्छा रहेगा तो फिर आखिरत के लिए यहीं से सामान तैयार हो। ये याद रख लीजिएगा ये पॉइंट। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे लोगों को जो अपने जिस्म की नुमाइश करना चाहते हैं और जिन्हें इसकी फिक्र ज्यादा रहती है कि मेरा जिस्म ऐसा रहे कि लोग देख करके अश करें कि देखो क्या पर्सनालिटी है, क्या कहते हैं आज के दौर में क्या पर्सनालिटी है, और उससे भी बढ़ करके एक लफ्ज और निकाल दिया है पर्सनालिटी डेवलपमेंट। क्या ये, वो तो मुनाफिकीन के बारे में कुरान में ये बात जिक्र की गई। कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, कुरान में आई है मुनाफिकीन के बारे में, वइदा रअयतहुम तुअजिबुका अजसामुहुम, जब आप इन मुनाफिकीन को देखेंगे तो इनका जिस्मानी हुस्न, इनकी जो पर्सनालिटी है ऐसी है कि आप भी उसे पसंद करें, आपकी निगाहों में ये समा जाए बड़ी अच्छी पर्सनालिटी के मालिक हैं ये, लेकिन जो देखने में अच्छे लगते हैं ये कोई जरूरी नहीं है कि वो दिल के भी अच्छे हों। ये मुनाफिकीन दिल के इंतहाई बीमार लोग थे और ये दिलों की बीमारी नेफाक उनके अंदर था। चेहरे कुछ और थे, जबान से आवाज कुछ और निकलती थी, आंख के इशारे कुछ और होते थे और दिल में जो उनके छुपा हुआ था वो कुछ और था। तो ये नोट करना है, ये जानना है हमको बच्चों के ताल्लुक से भी। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, ये नोट कर लो मेरी बात कि अपने बच्चे को अच्छा ड्रेसअप जरूर करो, सब कुछ करो, लेकिन ये भी ख्याल रहे कि जब उन्हें बाहर भेजते हैं तो पहले जो नजरे बस से बचने की दुआ है उसे पढ़ करके जरूर फूंक दिया करें। आज हमारे घरों में दूसरी कौमों की तरह से टीके लगाने का रिवाज है, टीके लगा देते हैं नजरे बस से बच जाएंगे। टीके लगाने से नजरे बस से बचते हैं? टीके लगाने से तो कभी ऐसा होता है कि वो टीके मजीद खूबसूरती का सबब बन जाते हैं। टीके लगाने से, काले टीके लगाने से नजरे बस से नहीं बच जाएंगे। पढ़ करके फूंक दीजिए और जब बच्चा बाहर से आता है तब भी जो है नजरे बद की जो दुआएं हैं उससे बचने की, या लग जाए तो उसे उसके लिए जो रुकिया है, जो रुकिया जो पढ़ के दुआ फूकी जाती है जिससे ये नजरे बद हट जाती है, खत्म हो जाती है, वो जरूर पढ़ करके फूंक दिया करें। बच्चे लोगों को बड़े प्यारे लगते हैं, इसीलिए बच्चों को नजरे बद भी बहुत जल्दी लगती है। याद रखिएगा, बच्चे जो चीज जितनी प्यारी लगती है उतनी ही जल्दी उसको नजर भी लगती है, ये मामला होता है। और इंसानों की तबीयत है ये कि उनको बच्चे बहुत प्यारे लगते हैं, वो चाहे किसी के भी बच्चे हो, और खास तरीके से ऐसे बच्चे जो खूब शौक होते हैं, चंचल होते हैं, खूब जो है अब बातें करते हैं अच्छी अच्छी मीठी मीठी। तो देखेंगे कि मैंने यहीं करीब में एक बच्चे को देखा तो बहुत रोता रहता है,
क्या है वो बड़ी जो है प्यारी बातें भी करता है और जो है खूब जो है चंचल भी है, शौक भी है, हर कोई जो शक्ल सूरत अच्छी है हर कोई प्यार करता है। तो 10 प्यार करने वालों में से कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जिनकी निगाहें बद लग जाए, बुरी निगाह लग जाए। तो अक्सर ऐसे बच्चों को बुरी निगाह लगती रहती है, बाहर भेजो तो दुआ पढ़ करके फूंक दो, और जब वापस आए तब भी जो है दुआ पढ़ करके फूंक दो। ये नजरे बस से बचने की तदबीर है, ये जो इख्तियार करना चाहिए, जो घरों में रिवाज है कि काले धागे बांध देने का, या उसके लिए तावीज पहना देने का, या जो है कोई जो है टीका लगा देना काला, इस तरह की जितनी भी चीजें हैं ये कुछ भी साबित नहीं है, इससे कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब एक दूसरा मसला है, अब ये पता नहीं होता है कि किसकी निगाह लग जाए, किसकी नजर लग जाए, पता तो नहीं है। तो इसीलिए इसके लिए हमें प्रिकॉशन के तौर पर अल्लाह तबारक व ताला ने हमें ये तालीम दी है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको सिखाया ये है, प्रिकॉशन जिसे आप कहते हैं एहतियात के लिए, कि जब कोई अच्छी चीज आप देखते हैं जो आपको अच्छी लगे तो आप उनको दुआ दीजिए, बारक अल्लाहु लका, बारक अल्लाहु फीका। या कुरान में जैसा कि है कि जब कोई अच्छी चीज देखो तो पढ़ो माशा अल्लाह माशा अल्लाह। तो ये वो प्रिकॉशन है हमारी शरीयत में, जो नजरे बद से बचने के लिए एक हमें बात सिखाई गई है, जिक्र सिखाया गया है, और एक एहतियात है जो हमें इख्तियार करना चाहिए। जब भी देखने वाले, ये देखने वाले के बारे में बात हो रही है, कोई भी अच्छी चीज देखते हैं तो क्या पढ़िए, माशा अल्लाह कहिए उससे, बारक अल्लाह लक, बारक अल्लाह फिक, माशा अल्लाह। आज इसका बहुत रिवाज है कि अभी घर बनना शुरू हुआ है, बन रहा है, तो माशा अल्लाह का बोर्ड पहले ही लगा देते हैं। देखा होगा आपने कि घर बनते रहता है तो माशा अल्लाह का बोर्ड लोग लगा देते हैं। क्या आप अपने बच्चों की पीठ और उनके चेहरों पर भी माशा अल्लाह का बोर्ड लगा देंगे? क्या जब किसी पार्टी में जाने के लिए बनते और संवरते हैं, सजते हैं, तो क्या उस वक्त ऐसा भी होता है कि साथ में अपने बोर्ड भी लगा देते हैं माशा अल्लाह का, कि बोर्ड लगा देंगे तो सारा मसला हल हो जाएगा? नहीं, मैं समझता हूँ जो लोग भी ये लगाते हैं उनका मकसद ये होता है कि कोई भी देखे तो माशा अल्लाह पढ़े। हमें ख्वाहिश तो होती है कि हमारी गाड़ी अच्छी हो, हमारा घर अच्छा हो, हमारी पर्सनालिटी हो जिसे देख करके लोग तारीफ करें, हमें ख्वाहिश तो होती है ये। तो इस ख्वाहिश के साथ इसे भी याद रख लेना चाहिए कि फिर हमें माशा अल्लाह जो लोग भी देखते हैं, अब हम हर एक की जबान से इसे जारी तो नहीं करवा सकते, हम लिख देते हैं, मकसद लिखने का यही होता है कि वो जब देखे तो माशा अल्लाह पढ़े, लेकिन आपके कहने से कोई माशा अल्लाह पढ़े तो वो दिल से कहाँ पढ़ता, उसे तो दिल से बोलना होता है माशा अल्लाह। ये हसद जो है इंसान के अंदर एक बीमारी है, और नजरे बद का ताल्लुक उसी हसद से है। आम तरीके से ऐसे लोगों की निगाहें ये जो है नजरे बद लगती है जो हसद का शिकार होते हैं, जिनके यहाँ हसद बहुत होता है, जब उनके दिल में हसद की ये बीमारी है, तो हसद की ये बीमारी जब जाहिर होती है तो जबान से भी जाहिर होती है और आंख के अंदर भी ऐसी कुछ चीजें हैं। आज बहुत से लोग इसका इनकार भी करते हैं, भाई नजरे बद क्या, देख लिया तो उसकी वजह से वो बीमार पड़ जाएगा, उसके ऊपर असर हो जाएगा, ये क्या चीज है, लोग सवाल भी करते रहते हैं।
जबकि हदीस में है कि ये नजर का लगना ये बरहक है, नजर लगती है। और आज तो साइंस भी इस चीज को मानती है ना कि आंखों से भी इंसान के बहुत से शुआएं निकलती है और ये जो है सामने वाले पर असर करती है। आज तो इस चीज को लोग मानते हैं, आप तो इसको मानते हैं ना कि किसी आप किसी की आंख में आंख डाल करके देखते रहिए थोड़ी देर के। अगर आपको तजुर्बा नहीं है तो आज तजुर्बा कर लीजिएगा जाकर इस बात को समझने के लिए कि हाँ ये नजर लगती है, मैं बता रहा हूं आपको। और नजर से ये निगाह से आंखों से शुआएं निकलती हैं इंसान की जो हमें नजर भी नहीं आती। आप किसी की तरफ देखिए बस ऐसे ही आंख खोल करके और उससे भी कहिए कि वो आपकी तरफ देखे, एक की निगाह बंद हो जाएगी, दोनों में से लाजमी तौर पर बंद हो जाएगी। आप नोट कर लीजिएगा, इसको चेक करके देख लीजिए। ऐसा भी होता है कि सिर्फ आंख को देख करके आंख से ही जो है सामने वाले को लोग अपने बस में कर लेते हैं। ये सब चीजें होती हैं, ये नाक आंखों का ये कमाल होता है, ये सलाहियत है आंखों में, ये चीजें पाई जाती हैं आंखों में। एक सांप होता है, सिर्फ वो काटेगा भी नहीं, सिर्फ उसकी आंख से जो शुआएं निकलती हैं वो इतनी जहरीली होती हैं कि अगर जो है वो किसी की आंख के साथ उसकी वो शुआएं अगर आ जाए आंख के तरफ तो आदमी अपनी बिनाई खो देता है, फिर उसको नजर नहीं आएगा कुछ भी। कोई हमल वाली औरत, प्रेग्नेंट औरत, अगर उस जो है सांप को काटने की बात नहीं है कि जहर अंदर आया, सिर्फ उसकी निगाह पड़ जाएगा हमल पे तो इतना असर होता है हमल के ऊपर कि हमल साकित हो जाता है, गिर जाता है। ऐसे सांप भी है। तो ये निगाहें बोलती हैं और निगाहों का अपना असर भी है। इन निगाहों से, इन आंखों से शुआएं निकलती हैं मेरे भाइयों और बहनों, और ये दूसरे को लगती हैं, असर अंदाज होती है। और ये असल में हसद की जो बीमारी, अभी जो अब बात की, एक सवाल आता है कि फिर हर एक की नजर क्यों नहीं लगती, बाद लोगों की ही नजरें ही ज्यादा लगती हैं, ऐसा भी है अपनी जगह पर। तो जैसे घर वाले की नजर होती है, माँ की नजर बेटे को नहीं लगती, बच्चों को नहीं लगती, बाप की नजर बच्चों को नहीं लगती, क्यों नहीं लगती है? क्योंकि ये तो हसद नहीं करेंगे ना उससे, ये कभी इनके दिल में हसद नहीं ना पैदा होगा उनको, वो तो उनका अपनी औलाद है ना, कभी भी वालिदैन अपनी औलाद पर हसद नहीं कर सकते, याद रखिए। इसीलिए कभी इनकी नजर नहीं लगती उनको, दूसरों की नजर का मसला होता है। भाई बहनों की लग सकती है लेकिन माँ बाप की नहीं लगती, क्योंकि माँ बाप के दिलों में हसद नहीं होता उनके लिए। हसद की बीमारी होती है इंसान के दिल में। उसका एक हिस्सा ये भी है कि वो जिससे हसद करते हैं उनकी जब कोई अच्छी चीज देखते हैं तो उनके दिल में कुहन होती है, अरे कौन है ये शख्स जो मुझसे भी ज्यादा हसीन नजर आ रहा है, ये किसका बेटा है, ये किसकी बेटी है, इसको इतना हुस्न मिल गया है। एक चलन सी आती है, उसी पे जो दिल की जलन है ना वो कभी जबान से अब तक आती है तो आदमी बुराइयां शुरू करता है, गीबत करता है और उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, बददुआएं कर देता है उसके लिए, जिसे हम हसद कहते हैं। और कभी ये चीज आंख से जाहिर होती है तो आंख से जब जाहिर होगी तो सामने वाले को बीमार कर देती है। हसद जब जबान से या आंख से निकल करके आता है तो इंसान को नुकसान पहुंचाता है। हसद की ये बीमारी नुकसान पहुंचाती है, उसी का एक हिस्सा है। बाज लोग ये भी कहते हैं, कभी कभी पूछते रहते हैं बाज लोग कि भाई जो है ये नजर लगने की बीमारी जो है ये वो बैकवर्ड जो लोग होते हैं, बहुत ही जो है पिछड़े हुए लोग, उन्हीं के यहाँ क्यों होती है? फिर यानी ये एतराज करते हैं लोग
आज के लिहाज से कि जो बहुत ही डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहां तो कोई किसी को नजर नहीं लगती, कोई कुछ नहीं, और वहां उनके बच्चे भी खूबसूरत होते हैं, हमारे बच्चे तो उतने खूबसूरत भी नहीं होते, और देखो तो जो है इनको नजर पे नजर लगती रहती है, नजर पे नजर लगती रहती है, इस तरह की बातें भी लोग करते रहते हैं। आप जिन कंट्रीज की बात करते हैं वहां लोगों में हसद नहीं होता है, वहां पड़ोस में क्या हो रहा है किसी को खबर नहीं होती है, किसी को इतना टाइम नहीं है कि वो किसी की तरफ देखे और सोचे अरे ये फलां का बेटा, अरे ये इतना, ये ऐसा हो इतना खूबसूरत, वो किसी को इसकी जो है उनके पास उतना टाइम नहीं है कि इसके बारे में सोचे। तो ये जो नजर लगती है ना, इसका ताल्लुक जो है हसद की बीमारी से भी है, और वहां पर भी उन फैमिलियों में भी जहां है ये वहां लगती है, वहां भी मालूम कर लीजिए आप जो जाएंगे तो जो ऐसी सोसाइटी है जहां लोग एक दूसरे के साथ बहुत ही जुड़े हुए हैं और एक दूसरे से उनको मतलब होता है तो वहां लगती है ये बीमारी। हम तो यहाँ पर भी देखते हैं हिंदुस्तान में भी अपने इस मुल्क में जो बड़े शहर हैं जहां लोग रहते हैं तो बगल के लोगों का पड़ोसी का भी पता नहीं है उनको कि कौन है क्या है, तो वहां कहाँ किसी की नजर लगती है, नहीं लगती है। ऐसे बच्चों को भी नजर नहीं लगती है, उनको कुछ मसला नहीं होता है, लेकिन जिनकी फैमिली है, बड़ी फैमिली है, आना जाना है, उठना बैठना है, मिलने जुलने वाले लोग हैं, वहां जाते हैं मिलते जुलते हैं, और उसमें कुछ ऐसे भी हैं जिनको हसद भी है, जलन भी है तरक्की को देख करके और मुख्तलिफ चीजों को देख करके, तो वहां हसद की ये बीमारी असरअंदाज होती है और नजर लगती है। हमारे एक साथी अभी जल्दी ही ये बात आई कि वो कहने लगे, उनके अपने घर की बात है ये, अपने भाई अपनी बहनें ऐसे भी होते हैं जिनके दिलों में हसद होता है, जैसे यूसुफ अलैहि सलाम के भाइयों को हसद था यूसुफ अलैहि सलाम से, तो अपने भाई हसद में शिकार होते हैं। ये आदम अलैहि सलाम की औलाद में भी हसद की ये बीमारी आई, जो आपस में भाई थे, यूसुफ अलैहि सलाम के भाई याकूब अलैहि सलाम की जो ये औलाद है इनके दरमियान भी ये चीज हुई है मेरे भाई, तो भाइयों में भी ये होता है, तो भाई भी अपने भाई के जब कोई नेमत देखते हैं तो हसद की बीमारी होती है, उनकी नजर भी बहुत जल्दी लगती है, जो हसद का शिकार होते हैं ऐसे लोगों की नजर लग जाती है। तो हमारे एक साथी ने अभी जल्दी बताया ये, वो अपना घर बना रहे थे, तो घर बनने के बाद अब उनको घर नए घर में शिफ्ट होना था, तो आम एक तरीका ये भी होता है कि लोग जो है नए घर में शिफ्ट होने से पहले एक दावत कर लेते हैं, सबको बुला लेते हैं रिश्तेदारों को, ताकि जो लोगों को पता चल जाए कि इनका अपना घर बन गया है और अपने घर में दाखिल हो रहे हैं, खुशी है, खुशी का एक माहौल होता है, तो उसमें लोगों के लिए खाने पीने का एक इंतजाम भी हो जाता है। तो उन्होंने कहा कि लेकिन उनके एक भाई है, अब भाई है तो बुलाना ही पड़ेगा, लेकिन तजुर्बा कहा कि यह है कि जब भी हमारे वो भाई हमारे किसी भी फंक्शन में आते हैं तो उनकी नजर लगती जरूर है, उसके बाद हमको परेशानी होती है, और मुख्तलिफ जो है कई मर्तबा ऐसा हो चुका है कि हमें परेशानियों का सामना करना पड़ता है, लगती है उनकी नजर। तो मुझे उस वक्त तो यही याद आया कि वो क्योंकि वो हसद कर रहे हैं, और भी भाई हैं उनके, वो आते हैं जाते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर वो आ गए तो कहते हैं फर्क पड़ता है उसके बाद। तो और वो हकीकत भी है, उन्होंने बताया अभी कि उनको बहुत जलन है इनसे, इनकी तरक्की से, इनको देख करके, इनके बच्चों से बड़ी जलन है, तो उस जलन की वजह से अगर उनको बुलाया तो क्या होगा, उनकी नजर लगती है। तो मुझसे वो पूछ रहे थे मसला कि आखिर मैं क्या करूं, ऐसी बुलाना है नहीं बुलाते हैं तो एक मसला होता है कतियत रहम का, रिश्तेदारी मुतासिर हो जाएगी, और बुलाते हैं तो ये परेशानी है। तो एक बाद में ये हुआ कि माशाल्लाह लिख दें, कम से कम वो देख करके जो है पढ़ तो दे माशाल्लाह, तो शायद उसकी नजर से हम बच जाएं, वैसे भी उनके आने के जाने के बाद हमको पूरा पढ़ करके पूरा ठोकना ही पड़ेगा हर जगह पर, क्योंकि उनकी नजर लगती है हमको।
उनका तजुर्बा था, उन्होंने बताया, ये हकीकत भी है। तो प्रिकॉशन क्या है कि जो आदमी जिसे पता है कि उसकी नजर लग सकती है उसको पढ़ना चाहिए ये दुआ। दुआ क्या है? माशा अल्लाह, देखने के बाद जो कुरान में जिक्र है उसे पढ़ा जा सकता है। ये एक हदीस में है बारक अल्लाह कहने का, तो जो है बारक अल्लाह जो है वो दुआ पढ़े, वो क्या है, अल्लाह बरकत दे। तो ये जब दुआ निकलती है ना, तो दिल में हसद की ये बीमारी ये उसको दबाएगी। ये दुआ गोया कि आप इनके बारे में अच्छा चाह रहे हैं, या वो आदमी जो हसद की बीमारी में मुब्तला है वो अपने आप को मुतमईन करना चाह रहा है कि जो अल्लाह ने चाहा वो हुआ है, अल्लाह ने इनको दिया है, मैं क्यों खामखा इनके बारे में कुछ और सोचूं। तो इस तरह से उसकी हसद की वो बीमारी दबती है। जब ये बीमारी दबेगी तो आंखों से उसका असर जाहिर नहीं होगा। तो ये दुआ सिखाई गई है, ये भी प्रिकॉशन। इसके बावजूद भी बाद लोग जबान से कह भी देंगे, तब भी दिल में ये बीमारी इतनी ज्यादा है उनके कि फिर भी उसका असर आंखों से जाहिर हो रहा है, तब भी तो ये उस सूरत में ये सब पढ़ने के बावजूद भी उनकी नजरें लगती है। तो हमें क्या करना है? फिर हमें खुद रुखिया करना है। रुखिया करने के लिए किसी को बुलाने की जरूरत नहीं। आजकल लोग पीछे पड़े रहते हैं, घूमते रहते हैं लेकर के कि जो है मेरे बच्चे को पढ़ के फूंक दीजिए, मेरे बच्चे को पढ़ के फूंक दीजिए, ये पढ़ के दीजिए, वो पानी पे दम कीजिए। कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जो दुआएं सिखाई गई है ना, ये दुआ पढ़ करके फूंक दीजिए। वही दुआएं नजर की पढ़ करके खुद फूंक दीजिए, काफी है, और कुछ जरूरत नहीं है। किसी को बुलाने की जरूरत नहीं है। आपकी जबान में भी वही तासीर जो दूसरे की जबान में है। असल में ये अल्फाज है जो जबान से अदा होते हैं, आपके जबान का उसमें कुछ नहीं होता है। तो ये अल्फाज आप सूरह फातिहा पढ़ करके फूंक दीजिए। आखिर की दो सूरतें अगर कुल वल्लाहु अहद मिला ले तो तीन सूरतें पढ़ करके फूंक दीजिए। उसमें है ये चीजें, ये प्रोटेक्शन है उसके अंदर। उसमें वो हसद की बात भी आती है, इसीलिए हमने कहा कि हसद से भी उसका ताल्लुक होता है, और अल्लाह तबारक व ताला से दुआ भी जो है, और जो दुआ इसके लिए खास सिखाई गई है, जो दुआ पढ़ करके आप हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को आप रुकिया करते थे ताकि उनको नजरें बद ना लगे, बुरी नजर ना लगे, या लगी है तो खत्म हो जाए, तो वो दुआ पढ़ करके। तो दुआ की किताबों में ये दुआ जो है लिखी हुई रहती, छोटी सी दुआ है, कोई बड़ी भी नहीं है, आप पढ़ करके फूंक दीजिए। यही काम है और यही करना चाहिए। ये बात किसके बारे में आई? कि याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से कहा कि तुम सब की सब एक दरवाजे से दाखिल मत होना, बल्कि अलग अलग दरवाजों से दाखिल होना। लेकिन ये कहने, ये तो प्रिकॉशन था, एहतियात है जो उन्होंने इख्तियार किया। इस एहतियात के बावजूद भी अगर कोई चीज मुकद्दर है तो होती है, उसी का जिक्र आगे है। लेकिन मैं देख रहा हूं कि इतने में ही टाइम हो गया आज के दर्स का, तो हम आगे जो है जो बात हमें पेश करनी थी अभी हम वो पेश नहीं कर पाएंगे। वमा उग्नी अनकुम मिनल्लाहि मिन शै इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह। ये ईमान की बड़ी ऊंची जो है चीज है, ईमानियत और अकायद में इसका बड़ा ऊंचा मकाम है कि इंसान अपनी तरफ से हर तदबीर करने के बाद भी ये अकीदा रखे कि मेरी ये तदबीरें हैं, मैं ये तदबीर कर रहा हूं, लेकिन मेरी ये तदबीरें अल्लाह की तकदीर को टाल नहीं सकती। इन सब के बावजूद भी अगर अल्लाह ताला ने मुकद्दर किया है तब भी नजरे बद लग सकती है। हमें एहतियात करना होता है, हमें अपनी तरफ से हर कोशिश करनी होती है, तदबीर करनी होती है, लेकिन इसके साथ ये अकीदा भी रखना है कि फिर भी
ये गुंजाइश है कि अल्लाह ताला अगर चाहेगा, अगर उसने मुकद्दर कर रखा है, तो किसी परेशानी से हम दो चार हो भी सकते हैं। हमारे लिए अगर इब्तिला और आजमाइश है तो हम उस आजमाइश का शिकार हो भी सकते हैं। तो ये फिर भी ये हिस्सा बाकी रहता है। क्यों मैं ये बात कह रहा हूं कि बाद लोग ये समझने लगते हैं, कभी कभी कहते भी हैं कि भाई मैं तो सब कुछ किया, मैं तो आजकार भी पढ़ा हुआ था, घर से निकला तो दुआ पढ़ करके निकला, पढ़ करके फूंक भी दिया था, सारी चीजें हुई, फिर भी नजर लग गई, ऐसा होता है। तो ये नोट करना है कि इन सब के बावजूद भी ये हो सकता है। हमें जो करना है वो हम करते हैं, और जो अल्लाह ताला के काम है वो अल्लाह ताला के हवाले। हो सकता है हमारी आजमाइश का एक हिस्सा हो, अल्लाह ताला हमें आजमाना चाहता, उसी चीज को यहाँ जिक्र कर रहे हैं याकूब अलैहिस्सलाम कि वमा उगनी अनकुम मिनल्लाह मिन शय, कि मैं जो ये एहतियात तुम्हें बता रहा हूँ, ये जो प्रीकॉशन है, ये अल्लाह ताला की तकदीर से कुछ भी बेनियाज नहीं करेगा। अल्लाह ताला ने अगर कोई चीज मुकद्दर कर रखी है, कोई मुसीबत अगर आनी है तो वो आकर रहेगी। हम तो सिर्फ तदबीर कर सकते हैं, एहतियात कर सकते हैं। और फिर कहा एनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, ये हर इंसान को हमेशा अपने आप को याद दिलाना चाहिए, जब भी कुछ करता है, चाहे वो दुआएं करता हो, चाहे वो अज़कार पढ़ता हो, चाहे जो है प्रीकॉशन के तौर पर जो भी करता है, कोई इलाज कर रहा हो, कहीं अपने बच्चे को भेज रहे हैं तो उसे बहुत एहतियात कर रहे हैं कि सड़क को बड़े एहतियात से पार करना और फुटपाथ पर चलना, भीड़ से जरा अलग हट करके मेन रोड पर मत चलना, हर तरह की आप नसीहतें कर लें, एहतियात कर लें। लेकिन क्या है, ये भी नोट करके रखें कि इन सब के बावजूद भी हमारी तदबीरें अल्लाह ताला की तकदीर का रास्ता नहीं रोक सकती। और क्या है, एनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का है, होगा वही जो वो चाहेगा, जो उसकी मशीयत होगी होगा वही। हुक्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला का, एनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, इसका मतलब यही है कि हुक्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का चलता है, यहाँ किसी और का हुक्म नहीं चलेगा। तदबीरें हमारी होंगी लेकिन तकदीर अल्लाह की है। अल्लाह तबारक व तआला ने जो मुकद्दर किया है, जो फैसला किया है, जो उसका हुक्म है, उसे कोई टाल नहीं सकता। ये हमें यहाँ सिखाया गया। दो लफ्ज में और इस आयत को मुकम्मल करूं, फिर आगे इसी बात को कहा कि अलैहि तवक्कलतु व अलैहि फलयतवक्कलिल मुतवक्किलून। याकूब अलैहिस्सलाम अपने बारे में कहते हैं कि मेरा तवक्कुल उसी जात पर है, उसी अल्लाह पर है, यानी ये सारे असबाब इख्तियार करने के बावजूद भी हमारा पूरा तवक्कुल किसके ऊपर है, अल्लाह ताला। इसी को तवक्कुल कहते हैं, अपने तौर से पूरी एहतियात प्रीकॉशन जो भी है सब कुछ लेने के बाद, अपनी तरफ से सारी तदबीरें कर लेने के बाद भी, अभी हमने आपसे कहा कि हुक्म चूंकि अल्लाह का चलता है और सिर्फ अल्लाह का, तो तवक्कुल उसी पर होना है, कामिल भरोसा। क्या कहा उन्होंने, अलैहि तवक्कल, ये नहीं कहा वह तवक्कल तो अलैहि, अरबी में ये बयान करने का एक अंदाज है ये कि अलैहि तवक्कल तो वो कहते हैं, ये नहीं कहते हैं तवक्कल तो अलैहि। क्यों, इसका मतलब होता है कि मेरा तवक्कुल सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पर है, ये मीनिंग उसके अंदर पैदा हो जाती है, सिर्फ और सिर्फ मेरा तवक्कुल अल्लाह पर है। एक और बात भी है, अगर जो है यहाँ पे
नोट करेंगे तो ये अलग अलग सेंटेंस हैं अरबी जबान में, ये थोड़ा बलागत कहते हैं, अरबी बलागत कहते हैं। तो दो पॉइंट आपके सामने वो वादे कर, देखिए जो वमा उगनी अनकुम मिनल्लाह मिन शय, यहाँ वाव इस्तेमाल किया तो दो सेंटेंस के बीच में अरबी में वाव इस्तेमाल करते हैं, जैसे आप इंग्लिश में एंड कहते हैं अरबी में वाव इस्तेमाल करते हैं। तो ये सेंटेंस मिन शय यहाँ खत्म हुआ, अब नया सेंटेंस शुरू हो रहा है एनिल हुक्म इल्ला लिल्ला, यहाँ पर वाव नहीं आया है। एनिल हुक्म इल्ला लिल्ला, यहाँ पर भी सेंटेंस खत्म हुआ, अब ये अलैहि तवक्कल को दूसरा सेंटेंस शुरू हो रहा है, यहाँ पर भी वाव नहीं यूज किया गया है, जबकि दो सेंटेंस के बीच में वाव आता है। ये भी बलागत है अरबी की, इसका मतलब क्या होता है, ये क्यों यूज नहीं किया जाता है वाव, या अगर वाव इस्तेमाल करेंगे तो ये अलग अलग हो जाएंगे, जबकि ये आपस में अपनी मीनिंग के लिहाज से इतने जुड़े हुए हैं एक दूसरे से कि सब एक दूसरे का हिस्सा है। मैं आपको जो है थोड़ी सी उर्दू में वजाहत करना चाहता हूँ माना करते हुए कि जो पहले का वमा उगनी अनकुम मिनल्लाह मिन शय, मैं तुम्हें अल्लाह ताला की तकदीर से कुछ भी बेनियाज नहीं कर सकता, मेरी ये तदबीर बयान उससे तुम्हें बेनियाज नहीं कर सकती, बचा नहीं सकती है। तब उसके बाद क्या है, एनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, और इसी का यही जो है माना इसमें भी पाया जाता है, क्यों मेरी तदबीर तुम्हें बचा नहीं सकती, क्यों, क्योंकि ये मामला ये है कि हुक्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का चलता है, हुक्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का चलता है, इसीलिए मैं तुम्हें, मेरी तदबीरें तुम्हें अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की तरफ से अगर कोई मुसीबत आने वाली है तो उससे बचा नहीं सकती, बेनियाज नहीं कर सकती। उसके बाद क्या है, फिर सवाल आता है, फिर आएगा क्या, जुड़ा हुआ एक दूसरे से, फिर सवाल आता है, सवाल क्या आता है, तो फिर हमें करना क्या चाहिए, क्या करना चाहिए, अलैहि तवक्कल, हाँ भाई साहब, फिर आप उसी पर तवक्कुल करो, सारी तदबीरें कर लेने के बाद अभी क्या करना है, तवक्कुल उस पर करना है, और उसी पर हर एक को तवक्कुल करना चाहिए। तो इस अंदाज से इसको पेश किया गया है, अरबी बलागत के लिहाज से ये उसकी तरतीब बनती है, और ये उसका मसला है जो मैंने आपके सामने पेश कर दिया। वक्त तो हो गया है तो आज का ये दर्स यहीं पर खत्म करते हैं। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।